अस्सलामुअलैकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं सो प्लीज मेक श्योर हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा। आज पब्लिक डिमांड पे जो है मैं और अयान हम आपको चिकन डिनर बन के दिखाएंगे पबजी पे। लोगों की डिमांड थी कि आप और आप अपना बेटे के साथ आप पबजी खेलें। हम देखना चाहते हैं कि हम जो है कैसे जो है पबजी में जो है चिकन डिनर लेते हैं। शुरू से लेके एंड तक हमारी वीडियो को प्लीज जरूर देखिएगा। उसमें हम गेम जो है वो सेफ खेलेंगे, हम रश गेम नहीं खेलेंगे और आपको दिखाएंगे कि अयान की गेम दिखाएंगे, अयान कैसे खेलता है। अयान काफी अच्छा खेलता है, एक्चुअली मेरे से भी ज्यादा अच्छा खेलता है ये, तो आपको जरूर दिखाएंगे। हमारे साथ रहिएगा, शुरू से एंड तक आप वीडियो को जरूर देखिएगा। और अगर आप चाहते हैं इस तरह की और वीडियो भी हम बनाएं और किसी चीज की हम आपको ट्रिक्स दिखाएं या आपको मतलब उस पर टिप्स दें, तो प्लीज हमें कमेंट्स में जरूर बताइएगा, कमेंट जरूर कीजिएगा। इंशाल्लाह हम आपके साथ रहेंगे, आप हमारे साथ रहें इंशाल्लाह ताला। वीडियो को जरूर देखिएगा, आपको बहुत मजा आएगा। स्टे विद मी। अयान, आप क्या कहेंगे? हम कोशिश करेंगे चिकन डिनर जीतने के लिए, तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिएगा। थैंक यू। انا انزلكم انت باور واقول لكم ليش التنزيل معي خلص انتبه. انا مكان ما يحط رقم 4 انا ما خلي رقم 4 ينحط حق العزم. يلا نزلونا. कोई नहीं आया। I need attachments. स्टॉप मिली है? मेरे गन कोई सही नहीं मिली।
अभी नहीं जाना है, नहीं जाना है। आपके बड़ी पे जाएंगे। No. ना मारो। कौन मार रहा है? नहीं नहीं, चिकन डिनर नहीं सब। क्या चिकन डिनर, नहीं करना है हमको। चिकन डिनर करते हैं। सेफ खेलना है, सेफ खेलना है और प्लस में पॉइंट लेने हैं, +20 25। स्कोप नहीं I need a scope. आए बस, चलो और चलते हैं। तो सामने वाले घर लूटे ही नहीं है। कौन से? सामने वाले ये सामने लूट लिए सारे। नहीं तो गाड़ी के साथ घर लूटे ही नहीं है, साइड के लूट ही नहीं किए। किसने चलाई है? फ्लेयर में लिया, फ्लेयर में लिया है। वापस में लोड है, वापस में लोड है, सब लोड ले रहा है। Number 2 wasted the flare. Oh, very waste कर दी है। चलो हम अपने घर भी चलते हैं। और आज गाड़ी ड्राइव पे जाना है। सर कहाँ है गाड़ी? वहाँ पे है।
Watch out! Marked a vehicle. Marked a location. Marked a vehicle. नहीं है गाड़ी तो Marked an open door. दो गाड़ी हैं। नहीं है हमारे पास चलो, इसमें पेट्रोल ज़्यादा लग रहा है ना वाइल करो यार मैं सेफ कर रहा मेरे को चुप लेके गोली नहीं मारनी थी तो हूँ यस आराम से मारनी थी तो बहुत पुराना तो मैं देखी मैं मारती गैस टैंक ढूंढो गैस टैंक हम्म? गैस टैंक इसमें लगता है हम घंटे के बाद ड्राइव छोड़ देते हैं और फिर वो आ जाए ले जाते हैं आप वहाँ पे मैं डाल दूँगा और फिर मैं ड्राइव देंगे उसके बाद फिर मैं आ दूँगा और आप लोगों को दे दूँगा पिज़्ज़ा मास्क लगाओ बोट मारो इसको मारो नहीं तो छोड़ो बस इनको छोड़ दो उनको चुपचाप बैठ किसको किल नहीं करना बहुत छोड़ तो भागो है आपने इसके ऊपर क्यों नहीं कराया ये लूट हुई है यहाँ पे कोई कराया छुट्टे रहे हैं यहाँ पे ये बाबा इसको पुलिस स्टेशन कहते हैं पुलिस स्टेशन हाँ यहाँ पे पुलिस आते हैं पुलिस अपराधी चोर भी आते हैं यहाँ पे चोर पकड़ते हैं पुलिस सब लोग को पुलिस समझते हैं ये यहाँ पे जेल है Thank you. Let's go! ये अजीब बाबा ये देखो
I don't know bomb. ओके अयान क्या कर रहे हैं? कौन है ये? देखो मैंने कहा था ना कि गोली मारने वाला बहुत तो क्या करते हैं Excellent work. जा दोनों डाउन मैंने बाबा एक आपने डाउन किया है क्या हैं बाबा एक क्या आपने डाउन किया है एक मैंने भी डाउन किया है बहुत तक ये देखो दूसरा बंदा क्या कर रहा है वेरी गुड मारियो उस कमांडर को भी वो स्क्वाड था हाँ पूरा स्क्वाड था यहाँ पर तो वो बंदे मारे तो वहाँ पे एक किधर गया किधर गया बंदा कौन है उसने मारा मैंने यहाँ पे ये वाला Marked a location. ये वाला हाँ हाँ ये मेरे बंदे का डब्बा कहाँ गया हैं? ये बंदा का डब्बा कहाँ गया वो गायब ही हो गया यार हद हो गया अब पैदल सारों को फ्लेयर गन मिली हुई थी सारों को मुझे फ्लेयर चाहिए ले लो उसमें नहीं है ना उन्होंने उठाई हुई है यूज़ की हुई है सारी हैं वो भी पड़ी हुई है नहीं इसमें वही पड़ी हुई है ना क्या कहते हैं फिर यूज़ हुई है सारी नाइस तो स्क्वाड था ये Let's go. Form up on me. नहीं अभी नहीं हो रहा अभी 2 मिनट्स अरे चिकन डिनर सबको कुचल दो बाबा सबको कुचल दो हाँ कुचल दो जब तो वो करा उन्होंने 3 फ्लेयर उनके पास 3 फ्लेयर्स थे 3 फ्लेयर्स और एक बंदे के पास 2 फ्लेयर्स थी सारी यूज हुई नहीं थी यार मुझे तो एक फ्लेयर भी नहीं मिली थी और ये रहा गैस का टैंकर बाबा गैस उठा लो मेरा बैग फुल हो गया क्या आप उठा लो मेरा बैग फुल है एक मिनट उठा लो बस
बुलेट्स है ना आपके पास? की अपनी गन की, हैं? अपनी गन की बुलेट्स हैं? मैंने तो सैम गन ले लिया तो अभी कोई नहीं जाएगा, ठीक है? ये पजूल में सब क्यों बैठ गए? मैं वो तो डाल रहा हूँ बस। बाबा बाबा कौन सा 3 1 और 325 का क्या कर रहा है? ये तो मजा ना मेरे हाथ से वो है। खड़े बॉम्ब स्मोक के बाद हाँ ये स्मोक फेंको फिर लूप करना है, ठीक है? Let's go! स्मोक फेंको और फिर भागो। बैठो बैठो बैठो। कोई अच्छी घंटी फिर स्मोक फेंको और फिर लूप करो ना। सबसे पहले आप हम मिली मरेंगे, देखा? मुझे याद बुला दिया। मुझे गन चूसी करनी चाहिए क्योंकि ये तो सेम टू सेम गन है उसकी गन। कौन कर रहा है ये? नंबर 4 ही होता है यार। कहाँ चूसी गन मुझे चूसी का कहाँ क्या पागल हुआ है? क्यों जा रहा है? No! Get in the car! No! Search for vehicles! No! इसे गाड़ी के बाहर Mark the location. Get in the car. Okay. साइड पे ओके। विंडो पे सामने ना हो बिल्कुल, थोड़ा कवर लेके। पता मरता है ना। ओए वार्निंग आजा नंबर 4। आपको मैंने कहा था यार कवर लेके पावर देख चुकी गई। ओए बच गया। ये क्या कर रहा है 2 नंबर? हाँ पहले अपने बैंडेज को वो आ गए। ओए यार एक को मैं बहुत डैमेज किया है। कहाँ है वो? गलती हो गई। अच्छा से मैंने अपनी बैंडेज कट्टे पे बैंडेज थी ये, मुझे पता नहीं चला। चलो ओके बाल तो अच्छा खेला।
next round.